أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما ذهب عن إبراهيم الروع وجاءته البشرى وجاءته البشرى يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواه منيب يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك وإنهم آتيهم عذاب غير مردود ولما جاءت رسلنا لوطا سيئ بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب وجاءه قومه يهرعون إليه ومن قبل كانوا يعملون السيئات قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزوني في ضيفي أليس منكم رجل رشيد قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد سورہ ہود آیت نمبر 74 سے آیت نمبر 79 تک یہ آج کا ہمارا سبق ہے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس فرشتے آئے فرشتوں نے اصل اپنے آنے کا مقصد بتا دیا کہ ہمارا اصل جو ہدف ہے وہ قوم لوط کو جا کر عذاب دینے کا ہے لیکن جاتے جاتے آپ کے لیے خوشخبری بھی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آپ کو اولاد جیسی نعمت سے نوازیں گے فلما ذهب عن ابراہیم الروع پس جب ذهب عن چلی گئی ذهب کے معنی ہے جانا جب گئی عن ابراہیم ابراہیم سے اب دیکھو نا یہ عن لگا ہوا ہے نا اور یہ ابراہیم ہے ابراہیم میں نہیں ہے حالانکہ یہ حروف جارہ جتنے بھی ہیں اگلے کو کیا دیتے ہیں زیر میں نے اس دن بھی بتایا تھا کہ انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام چار پانچ کے علاوہ باقی کسی نبی کے نام پہ زیر نہیں آتا کیونکہ وہ سارے عجمی ہیں جو عربی نام ہے نا ان پہ زیر آتا ہے کیونکہ یہ زیر اور تنوین یہ عربی میں آتا ہے باقی کسی زبان میں یہ نہیں آتا اس لیے اس پہ زیر نہیں آتا اور تنوین بھی نہیں آتی کسی نبی کے نام پہ حضرت لوط کے نام پہ نظر آئے گا آپ کو نوح کے نام پہ نظر آئے گا ہود کے نام پہ نظر آئے گا صالح کے نام پہ نظر آئے گا محمد کے نام پہ نظر آئے گا صلی اللہ علیہ وسلم یہ انبیاء ہے جن کے تو ولم فلم ذهب اور جب ذهب چلی گئی عن ابراہیم ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام سے الروع یہ ذهب کا فاعل ہے ذهب الروع اس لیے اس کے اوپر کیا ہے پیش خوف ڈر پتہ چل گیا کہ بھئی آنے والے فرشتے ہیں دشمن نہیں ہے دوستی کے لیے آئے وجاءته البشرى اور آئی ہو ان کے پاس البشرى خوشخبری بشارت بچے کی بشارت بھی مل گئی یجادلنا فی قوم لوط پھر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ فرما رہے ہیں کہ مجادلہ کرنے لگے میں نے اس دن بھی بتایا تھا مجادلہ ویسے تو لڑنے کے لیکن یہ تکرار کے معنی میں ہے سورۃ المجادلہ ہے پوری سورت ہے خاتون آئی ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے شوہر کے بارے میں تکرار کر رہی ہے تو یجادلنا
तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तकरार करने लगे, बहस करने लगे हमारे साथ की कौमी लूत, लूत के बारे में कि उसको थोड़ा सा टाइम दे दिया जाए, मजीद जना अभी अजाब आ रहा है, अजाब से बचा दिया जाए, कोई सूरत बना दी जाए इस तरह, और अल्लाह से दुआ करते रहे कि अल्लाह इनको अजाब से बचा दे। यो जा दिलो ना, बस वो असल में आमतौर पर इसका तर्जमा करते हैं झगड़ने लगे, लेकिन ये झगड़ना नहीं है, ये क्या है, तकरार है, ये जबानी बहस है, बात है। तकरार करने लगे फी कौमी हमसे कौमी लूत के बारे में, इन इब्राहिम बेशक इब्राहिम लहलीम, बुर्दबार आदमी थे, बुर्दबारी उनकी सिफ्त है, अव्वा नरम दिल, और मुनीब रुजू करने वाले। ये हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तीन सिफतें हैं, बुर्दबार है, वकार है, संजीदगी है, और अव्वा है, नरम दिल है, दिल से नरम है, इसलिए कौमी लूत के बारे में अल्लाह तबारक व तआला से बात करने लगे कि अल्लाह माफ कर दे, कोई थोड़ा सा टाइम दे दे, और मुनीब रुजू करने। कुरान में ये लफ्ज जना इनाबत व अनीबू, तुम सारे के सारे क्या करो, रुजू करो, इला दार सलाम, अनीबू इल्लाह, इनाबत इल्लाह, ये तो उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, इनाबत इल्लाह, या इब्राहिम आरिद अन हाज़ा, ए इब्राहिम, अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया आरिद, एराज कर, छोड़िए, अन हाज़ा, इससे, इस बात को छोड़ दे, क्यों, इन्नहु कद जाअ अम्रु रब्बिक, इसका मतलब यह हुआ कि नेक से नेक आदमी भी बसा औकात अल्लाह से मांग लेता है, जरूरी नहीं है कि अल्लाह उसकी दुआ कबूल कर ले, जरूरी नहीं है कि अल्लाह उसकी बात मान ले। अब देखो ना, इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कुरान में अल्लाह खुद फरमा रहे, ये मेरा या आपकी का कलाम नहीं, आपकी बात नहीं है, अल्लाह फरमा रहे कि इब्राहिम ने बहस की है इस मामले में कि कौमी लूत के मामले में अगर थोड़ा सा उनको टाइम दे दिया जाए, लेकिन अल्लाह फरमा रहे मैंने कहा आरिदन हादा, बहस इस बात को आप छोड़ दे, इससे परे रहिए आप, आरिदन हादा उर्दू में कहते ना कि आप इस बात से थोड़ा सा हट के रहिए, इन्नहु कद जाअ अमरु रब्बिक, तेरे रब का फैसला, और अब रब का किया हुआ फैसला फिर वापस नहीं लौटता, इन्नहु बेशक कद जाअ, ये हु ये जमीर शान है, इसका पीछे कोई मर्जा नहीं है, ये हु जमीर शान है, ये अगर मुजक्कर की हो ना जमीर, इसको कहते हैं जमीर शान, कि बेशक शान ये है कद जाअ अमरु रब्बिक, तेरे रब का फैसला आ चुका है, और अगर ये हा के साथ हो तो फिर ये जमीर किस्सा है, यानी किस्सा ये है कि फिर आगे बात हो रही है, इसके पीछे मर्जा नहीं होता, कद जाअ अमरु रब्बिक, आया अमरु रब्बिक, तेरे रब का हुक्म फैसला, व इन्नहुम आतीहिम, और बेशक ये हुम और आतीहिम दोनों का एक है, आने वाला है हुम उन पर आजाबुन आजाब ऐसा गैर मरदूद ना टलने वाला, हटने वाला अजाब नहीं, अब इन पे अजाब आ रहा है। वलम्मा जाअत रुसुलुना लूतन, फरिश्ते इधर से गए, इब्राहिम अलैहिस्सलाम इधर रह गए, वलम्मा जाअत रुसुलुना लूतन, और जब आए रुसुलुना हमारे फरिश्ते परस्तादा लूतन, हजरत लूत अलैहिस्सलाम, ये कौम सदूम है, सदूम का इलाका है, सी अबहिम, जब उन्होंने देखा फरिश्ते हैं तीन लड़कों की शक्ल में, खूबसूरत है, अमरद है, दाढ़ी नहीं है, मूछे नहीं है, और फरिश्ते है तो खूबसूरत कितने होंगे, अल्लाह की तरफ से आए हुए हैं, कोई रंग उनका अच्छा, सी अबहिम, उनको देखा लूत अलैहिस्सलाम के तो पांव तले जमीन निकल गई, सी अबहिम, सी आ गमगीन हुए बेहिम उनसे, एक इब्राहिम अलैहिस्सलाम मेहमान आए, खुश हुए, जाके
इधर लूत अलैहिस्सलाम को अपनी पड़ी हुई है, देखा कि भाई ये तो नौजवान है, मेरी कौम तो इस बीमारी में लगी हुई है, और मेरे कौम ने तो अगर ये देख लिया इस तरह के नौजवानों को, तो मेरे कौम वालों ने तो मेरे घर पे हल्ला बोल लेना है, और मेरे जो है ना घर मेरे मेहमानों की बेइज्जती करनी है। तो सी अबेहिम, वो गमगीन हुए उनसे, यानी वो रुसुल से, उन फरिश्तों से। वाक़ बिहिम ज़रा, वाक़ और तर्जमा लफ्जी कर रहा हूँ, वाक़ और तंग हुआ बेहिम उनसे, ये ज़रा असल में कहते हैं इसको, इसका तर्जमा दिल से किया जाता है। असल इसका तर्जमा यह है कि उनको बचाने की ताकत न रही उसको। अरबी में जो बंदा ताकतवर हो ना, उसको कहते हैं तवील ज़िरा। ताकतवर आदमी को तवील ज़िरा, यानी जिसके बाजू क्या हो, लंबे, जिसके बाजू लंबे हो उसको ताकतवर कहते हैं, और जिस बंदे के बाजू छोटे हो, तो इसका मतलब है कि, तो ये मुहावरा है, वाक़ बिहिम ज़रा, के तंग हुआ उनसे ज़रा दिल में, लेकिन असल मतलब ये है कि भाई मैं इनको बचा नहीं सकूंगा, क्योंकि एक तरफ पूरी कौम है और एक तरफ मैं तने तनहा अकेला, तो अकेले मैं इनको कैसे बचा सकूंगा। वक़ाला हाज़ा, और कहने लगे हाज़ा, ये यौमुन दिन, यौमुन दिन आसिब, बड़ा, ये तो बड़ा सख्त दिन है। वजाअहु कौमहु, कौम को पता चला, वजाअहु और आया हु उनके पास, यानी हजरत लूत के पास, वो लूत, कौमहु युहराऊना, दौड़ता हुआ, इलैहि उनकी तरफ, उनके घर की तरफ। तौरात में लिखा हुआ है पूरा सदूम उमड़ गया है, हजरत लूत अलैहिस्सलाम के बर घर के बाहर खड़ा है, दरवाजे खटखटा रहे, ये कर रहे हैं कि निकालो अपने मेहमानों को बाहर, हमें चाहिए तुम्हारे मेहमान। वमिन कबल वमिन कबल, और इससे पहले कानू यअमलून सय्यात, वो ये बुरे अफाल करते थे, वमिन कबल और पहले से, कानू यअमलून, वो करते थे सय्यात, बुराई वाले अमल। قال يا قوم هؤلاء بناتي هن اطهر لكم, कहा है मेरी कौम, क्या कह रहे हो, मेहमान है, मर्द है, औरतें नहीं है, हाउला बनाती, ये मेरी बेटियां हैं। अच्छा, बेटियों से मुराद अपनी बेटियां मुराद नहीं है, बेटियों से मुराद कौम, क्योंकि हजरत लूत अलैहिस्सलाम की तो दो ही बेटियां थी, और पूरा सदूम जना शहर गांव जो भी है वो सारा उमड़ गया है, तो दो सब जो कौम की बच्चियां हैं, ने कहा या हाउलाई बनाती, ये जो कौम की बच्चियां हैं, ये सारी मेरी बच्चियां हैं, हुन्ना अतहरु लकुम, ये तुम्हारे लिए पाकीजा तर है, यानी इनसे निकाह कर लो और तुम अपनी जरूरत क्या कर लो, पूरी कर लो। मुझे जना दो देखो वास्ते दे रहा है, एक शरी वास्ता दे रहा है और एक मुआशरती वास्ता दे रहा है, एक शरी दे रहा है, एक मुआशरती। शरी क्या है, फत्तकुल्ला, ये उसूल है। अगर ये हो ना कि भाई अल्लाह से डरो, जब अल्लाह का डर हो ना, फिर ये अगले बात करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जब अल्लाह का डर हो बंदा गुनाह के करीब नहीं जाता। लेकिन चलो अगर अल्लाह का डर नहीं है, तो वला तुफजूनी फी ज़ैफी, ये तो मेरे मेहमान है, तुम मेरे कौम के लोग, मेरे मेहमानों के सामने तुम मुझे क्या कर रहे हो, रुस्वा कर रहे हो। वला तुखज़ूनी फी ज़ैफ़ी, ये गोया कि मुआशरती वास्ता दिया जा रहा है कि भाई मुआशरती तौर पर भी तुम्हारे जिम्मे ये जिम्मेदारी है। अलैसा मिनकुम रजुलुर रशीद, क्या कोई भी नहीं है तुम मैं ऐसा आदमी कि जो नेक रास्ते पे हो। रुश्द उर्दू में इस्तेमाल होता है, रुश्द हिदायत, रुश्द कहते हैं यानी नेक रास्ता, सीधा रास्ता। सीधे रास्ते पे कोई भी बनता नहीं है कि जो इस कौम को समझाए कि भाई ये क्या चाह रहे हैं और क्या मांग रहे हैं। काल या कौम, कहने लगे या कौमी, ए मेरी हाउला, ये बनाती मेरी बेटियां, हुन्ना अतहरु लकुम, वो सब अतहरु ज्यादा पाकीजा
तर है लकुम तुम्हारे लिए, फत्तकुल्लाह बस अल्लाह से डरो, वला तुखजोन और ना तुखजो ता, ये खिजी लफ्ज इस्तेमाल होता है, खिजी दुनिया वाला आखिरा वो ज़्यादा आसान है उधर ना वो समझ आती है, वला तुखजोन और तुम ना रुस्वा करो, नी नी है मुझे, फी गैफी अपने मेहमानों में, अलैसा क्या नहीं है मिनकुम तुमसे रजुल आदमी नेक रास्ते पर, कालू लकद आलिमता कहने लगे, लकद आलिमता या लूत, लूत तू जानता है, मल नाफी बनाते का मिन हक, तुम्हारी बच्चियों से हमारा कोई, कौम की बच्चियों से हमें कोई लेना देना नहीं है, वह इन्ना कल तालम उमा नुरीद और तुम जानते हो कि हम क्या चाह रहे हैं, हमें वो चाहिए जो तुम्हारे घर के अंदर है, हमने कौम की बेटियों से निकाह भी नहीं करना और उनसे हमें कोई वास्ता ताल्लुक भी नहीं है। कहने लगे लकद अलिमता तो जानता है, मालना नहीं है हमारे लिए, फी बनाते का तुम्हारी बेटियों यानी कौम की बेटियों, मिन हक कोई हक कोई सरोकार, व इन्नका लतअलम और बेशक तू जानता है, मा नुरीद जो हम चाहते हैं यानी हमारी चाहत को तुम जानते हो और तुम्हें पता है कि हमें क्या चाहिए। ये जो कौम लूत वाले अमल की जो सज़ा है ना, इसमें जो आइम्मा है उनका मुख्तलिफ पॉइंट ऑफ व्यू है। शरीयत में दो किस्म की सज़ाएँ होती है, एक को हद कहते हैं दूसरे को ताज़ीर कहते हैं। हद वो सज़ा है कि जो शरीयत की तरफ से अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मुकर्रर है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने ज़माने में वो सज़ा दी है। अच्छा, वो हद वाली सज़ा में काजी को या किसी और को कमी बेशी का इख्तियार नहीं होता। दूसरी किस्म की जो सज़ा है उसको ताज़ीर कहते हैं, जैसे हम भी कहते हैं ना ताज़ीरात पाकिस्तान के तहत, भाई ये वाली सज़ा है तो ये ताज़ीर कहते हैं। ताज़ीर में कमी बेशी की गुंजाइश होती है, वो सवाबदीदी इख्तियार होते हैं काजी के अदालत के, और फिर वो गुनाह की नौईयत को जुर्म की नौईयत को देखकर उसकी सज़ा दी जाती है। अच्छा, ये जो कौमी लूत के उसमें है ना, बाकी अइम्मा का जो पॉइंट ऑफ व्यू है, मसलन बास कहते हैं कि ये सेम जिना वाली सज़ा है, संसार है अगर शादीशुदा है, अगर शादीशुदा नहीं है तो उसको कोड़े मारे जाएंगे। अच्छा, इसमें इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का जो पॉइंट ऑफ व्यू है ना, वो है, वो कहते हैं कि इसमें हद नहीं है, क्योंकि अगर संसार वाली बात है ना तो फिर ये हद है। इमाम अबू हनीफा का पॉइंट ऑफ व्यू है कि इसमें ताज़ीर है। अच्छा, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह पर इस मामले में लोग तान भी करते हैं कि भाई ये इसमें ताज़ीर क्यों लगाते हैं, हालांकि ताज़ीर जहन में है कि भाई ताज़ीर शायद हद से कम वाली सज़ा है। अच्छा, उसकी वजह क्या है, उसके पीछे लॉजिक क्या है? उसके पीछे लॉजिक ये है कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में इस तरह का वाक़िया हुआ, उन्होंने बंदे को समंदर में फेंका, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में इस तरह का वाक़िया हुआ, वो पहाड़ पर ले गए और पहाड़ से ऊपर नीचे फेंका मार दिया। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में ये वाक़िया हुआ तो उन्होंने उसको जलाया। हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ज़माने में उस पर दीवार गिराई है। अब देखो, ये इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह का पॉइंट ऑफ व्यू जो है इधर, कि चूंकि यहाँ पर हर खलीफा ने सज़ा मुख्तलिफ दी है, इसलिए हम इसको हद के ज़ुमरे में नहीं ला सकते, इसलिए कि अगर हद के ज़ुमरे में ये आता ना तो हर, देखो ना, रजम की सज़ा एक ही है, वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने से लेकर क़यामत तक जब रजम होगा तो रजम की एक ही सज़ा है कि पत्थर मारेंगे और मार के। इसी तरह अगर कोई बंदा गैर शादीशुदा है, जिना करता है, तो उसकी सज़ा यही होगी कि उसको मतलब है कोड़े मारे जाए, उस सज़ा में तब्दीली नहीं है। और उसको अगर सौ है तो सौ है, सौ से एक भी कोई बंदा बढ़ा भी नहीं सकता, घटा भी नहीं सकता। यहाँ खुलफाए राशिदीन का इस जना जुर्म की सज़ाएँ मुख्तलिफ देना, जना वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इसमें मतलब साफ़ सुथरा फरमान है, फ़क्तुल फ़ाइल वल मफ़ऊल, कि भाई फ़ाइल और मफ़ऊल दोनों को कत्ल करो, जो करने वाला है जो करवाने वाला है,
दोनों को कत्ल करने वाले जना का हुक्म है। अब कत्ल का तरीका क्या है, वही चूँकि सर तमाम खुलफाए राशिदीन का अलग अलग है, इसलिए इमाम अबू हनीफा रहमत कत्ल तो हर सूरत में होगा, लेकिन ना उसके तरीक़ाकार में इख्तिलाफ़ हो सकता है। जैसे आजकल के ज़माने में पहाड़ से गिराने की बजाय बंदा इधर खड़ा कर दे और खड़ा करके दो गोलियाँ मार दे, बस अल्लाह अल्लाह खैर सलाह, या जना ऊपर जहाज़ पे ले जाए उधर से जना गिरा दे, जो भी सज़ा है ताज़ीर में गुंजाइश होती है बड़ी सारी। ये समझ आई या मज़ीद इसमें? नहीं, इसकी बहुत सख्त तरीन सज़ा है। असल में शरीयत के जो कवानीन हैं ना, जाब्ते हैं, जहाँ शरीयत ने सज़ा सख्त रखी है ना, वहाँ उस की जो इन्वेस्टिगेशन है ना, उसके उसूल और जाब्ते भी वो है जो शरीयत ने रखे हैं। यहाँ मसला ये है कि इन्वेस्टिगेट ऐसा बंदा कर रहा होता है कि जो शायद उस जो असल अमल है ना, यानी उसके पीछे जो अवामिल होते हैं वो कुछ और होते हैं, बात कुछ और होती है, लेकिन वो इन्वेस्टिगेट इस तरह। तो अगर इन्वेस्टिगेशन से ये साबित हो जाए कि वाकई इस बंदे ने ऐसा अमल किया है, तो जैसे अब देखो ना, बाकी जितने भी जराइम हैं उन जराइम में दो गवाह अगर गवाही दे दे तो सज़ा होती है, लेकिन जिना में दो गवाह नहीं है, कितने गवाह है? चार गवाह होने चाहिए, चार गवाहों से नीचे। अच्छा, चार गवाह भी कैसे? अगर तीन बंदों ने गवाही दी ना बाकी किसी गवाही में, भाई इसने चोरी की है और साबित ना कर सका तो चला जाएगा, लेकिन अगर किसी ने कह दिया इसने जिना किया है और तीन बंदे आए या साबित ना कर सके, तो अदालत कहेगी इनको पहले लंबा करो, इनको तो 80-80 कोड़े मारो ना, ताकि आइंदा फिर इनको इस तरह की बात करने की जरूरत ना हो। ये है, तो यहाँ पर भी अगर इन्वेस्टिगेशन में इस तरह की सख्ती हो, फिर जिना में देखना जो हदीस के अल्फाज है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जितने भी लोग आए, अब देखो ना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदा आता है, वो कहता है, इकरार करता है कि भाई मैंने क्या किया है, जिना किया है। आप पहले तो यूं मुंह फेरते हैं कि भाई जाओ अपना काम करो, फिर आता है, फिर आप कहते हैं यार जाओ अपना काम करो, फिर तीसरी दफ़ा, चौथी दफ़ा, चौथी दफ़ा आने के बाद फिर आप सरदना पूछते हैं लाल लक लमस्ता, और शायद आपने हाथ लगाया हो, हाथ लगाने को तुम जिना समझ रहे हो। उसने कहा नहीं, उन्होंने कहा लाल लक कबल था, भाई शायद तुमने भोसा लिया हो, भोसे को तुम जिना समझ रहे हो। उन्होंने कहा नहीं, इससे भी आगे। फिर आपने पूछा लाल लक जाता, क्या तुम उसके साथ हम आगोश हुए हो गए, हम आगोशी को तुम जिना समझ रहे हो। उन्होंने कहा नहीं, इससे भी आगे। ज़िंदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना बरहना लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं किया जो इधर इस्तेमाल किया। आपने फरमाया अनिकता, यानी ये जिना के बाब में सबसे बरहना लफ्ज़ है। मैं उर्दू में मतलब है इसका तर्जमा नहीं कर सकता हूँ, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा अनिकता, ताकि अगर कहीं कोई हल्का सा भी शायबा होना, ताकि ये बंदा इस सज़ा से क्या हो जाए, बच जाए। उसने कहा हाँ। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया आप जाओ इसको क्या कर दो, रजम कर दो। तो जहाँ सज़ा सख्त है वहाँ इन्वेस्टिगेशन भी सख्त है। इस तरह की छोटी छोटी बातों पर अगर सज़ाएँ देना जाना शुरू हो जाए और इतनी सख्त सख्त सज़ाएँ देना, तो मेरे ख्याल में मुआशरे में रहना क्या हो जाएगा, मुश्किल हो जाएगा, और हर बंदा दूसरे पे क्या लगाएगा, इल्ज़ाम लगाएगा कि इसने ये किया, इसने ये किया, इसने ये किया। तो जहाँ इधर ख़राबी है वहाँ इधर भी क्या है, ख़राबी है। और हमेशा जो है ना उसके आप दोनों रुख देखा करें तो बंदा हक और सच तक पहुँच जाता है। अल्लाह मुझे आप सबको समझने अमल करने की तौफीक अता फरमाए।